इस बिल्ली के कुछ दिन से बाल झड़ रहे थे, इसलिए उसकी मालकिन ने बिल्ली के बालों से छोटी छोटी चप्पलें बनाने का विचार आया। लेकिन फिर उसे याद आया कि बच्चे को भी एक जोड़ी चप्पलों की जरूरत है। उसने सबसे पहले बच्चे के पैरों का नाप लिया और चप्पल बनाना शुरू किया। बिल्ली भी चप्पल को बनते हुए ऐसे देख रही थी कि जैसे काम ठीक तरह से हो रहा है या नहीं। जल्द ही चप्पल बनकर तैयार हो गई और उसने उन्हें छोटे फूलों से सजाया ताकि वे आपस में मिल ना जाएं। आखिरकार बच्चे और बिल्ली के पास प्यारे से चप्पल हो गए। आपको ये चप्पल कैसी लगी?